वैसे तो सब भारत माँ के बेटे हैं, पर सही मायनों में उनके दो बेटे हैं। एक जवान जो हर दम सरहद पार देश की रक्षा करता है, और दूसरा किसान जो सबका पेट भरता है। और मैं एक ट्रैक्टर अपने आप को खुशनसीब मानता हूं कि मैं उन हर किसान की मदद करता हूं और उनकी शान बढ़ाता हूं। और मेरा भरोसा है टाइटैनिक ट्रैक्टर गार्ड इंजन ऑयल पर, जिनकी पॉली डिस्पर्सेंट टेक्नोलॉजी विषम परिस्थितियों में भी इंजन की करे कड़ी से कड़ी सुरक्षा। किसान की शान, ट्रैक्टर की जान। ट्रैक्टर गार्ड इंजन ऑयल्स।